होले की सुबह किसान अपने खेत के आंगन में खड़ा था। उसके पास थे उसके दो प्यारे दोस्त, एक तोता और एक कबूतर। दोनों खुशी खुशी उड़ रहे थे। किसान ने खुशी से रंग उछाला। तोता और कबूतर पहले तो हैरान हो गए और कुछ ही देर में वे डर कर रोने लगे। किसान उदास चेहरे के साथ उनके पास जाकर बैठ गया। उसने रंग फेंकना बंद कर दिया। थोड़ी देर चुप रहने के बाद तोता और कबूतर समझ गए कि किसान तो उनसे बहुत प्यार करता है। फिर वे मुस्कुराते हुए किसान के कंधे पर बैठ गए और रंगों के साथ खेलने लगे।